हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ खांसी के लिए घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों, खांसी सबसे आम स्वास्थ्य समस्याओं में से एक है। जब एक रुकावट या तकलीफ देने वाली अड़चन आपके गले या ऊपरी वायु मार्ग में होती है तो आपका मस्तिष्क आपके शरीर को संकेत देता है खांसने का। इस अड़चन को निकालने के लिए खांसी एक वायरल संक्रमण, जुकाम, फ्लू, धूम्रपान और श्वास समस्याओं जैसे अस्थमा, टीबी और फेफड़ों के कैंसर के कारण भी हो सकते हैं। खांसी का घरेलू उपाय है हल्दी। हल्दी एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। हल्दी का खांसी, विशेष रूप से एक सूखी खांसी पर एक उपचारात्मक प्रभाव पड़ता है। आधा कप पानी गर्म करें एक उबलते हुए बर्तन में। उसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाएं। आप दालचीनी भी मिला सकते हैं। इसको 2 से 3 मिनट के लिए उबाल लें। शहद का 1 बड़ा चम्मच इससे में मिलाएं। इसे दैनिक रूप से पिए जब तक हालत में सुधार ना आ जाए। खांसी का घरेलू नुस्खा है अदरक। अदरक खांसी के लिए सबसे लोकप्रिय प्राकृतिक इलाजों में से एक है। ताज़ा अदरक को छोटे स्लाइस में काटें और उन्हें थोड़ा पीसें। उन्हें 1 कप पानी में डालकर उबाल लें। इस हर्बल समाधान को दिन में 3 से 4 बार गले में खराश और लगातार खांसी से राहत के लिए पिएं। आप इसमें कुछ नींबू का रस और शहद भी मिला सकते हैं। खांसी से छुटकारा पाए लहसुन से। लहसुन में दोनों जीवाणुरोधी और रोगाणुरोधी घटक होते हैं जो कि खांसी के इलाज में मदद करते हैं। पानी के 1 कप में 2 से 3 लहसुन की लौंग उबाल लें और 1 चम्मच अजवाइन मिलाएं। इसके तापमान को शांत होने दें। फिर कुछ शहद मिलाकर पी लें। यह श्वास लेने और अन्य खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करेगा।